गुड आफ्टरनून एवरीबडी, आई एम डॉक्टर सोनिया तिवारी फ्रॉम द डिपार्टमेंट ऑफ कम्युनिटी मेडिसिन अरविंदो मेडिकल कॉलेज इंदौर. सो अनदर टॉपिक फ्रॉम द चैप्टर MCH दैट इज मेटर्नल मॉर्टिलिटी कॉजेज एंड इट्स प्रिवेंशन. Now, what is maternal death? This is very important that the definition you should know how to write. The death of a woman while pregnant or within 42 days of termination of pregnancy, irrespective of the duration and site of pregnancy, from any cause related to or aggravated by the pregnancy or its management, but not from accidental or incidental causes. Okay, so death of a woman while she is pregnant or within 42 days of termination of pregnancy, irrespective of duration and site of pregnancy, from any cause related to or aggravated by the pregnancy or its management, but not from accidental or incidental causes. Now, if you talk about the causes, they are divided into two, that is direct obstetric causes and indirect obstetric causes. Direct obstetric causes are five major causes. First is the hemorrhage, especially the postpartum hemorrhage. Second is the sepsis. Third is eclampsia. Fourth is obstructed labor. And fifth is the unsafe abortion. Okay. So again, I am repeating the direct obstetric causes. They are enumerated as hemorrhage, especially which kind of hemorrhage? That is the postpartum hemorrhage. Okay. Then the sepsis, any kind of sepsis can be there. Okay, then eclampsia, that is raised blood pressure and other sign symptom, then obstructed labor and unsafe abortion. So these are the causes. Indirect obstetric causes are those which exist due to previous existing diseases or from the diseases arising during pregnancy, which are aggravated by the physiological effects of pregnancy. Example, malaria, anemia, HIV/AIDS, cardiovascular disease, or any kind of endocrine or metabolic disorders, okay, like thyroid, etc., which occurs in pregnancy. ठीक है, तो इन कारणों से भी जो obstetric death हो रही है because of the previous diseases, ठीक है, जो pregnancy में हुई है किसी कारण से, जैसे malaria, anemia, HIV, cardiovascular या endocrine. ठीक है, नाउ व्हाट आर द मेजर्स ऑफ मेटर्नल मॉर्टेलिटी. नंबर वन इज द मेटर्नल मॉर्टेलिटी रेशियो. इट रिप्रेजेंट्स द रिस्क एसोसिएटेड विद ईच प्रेगनेंसी, दैट इज द ऑब्स्टेटिक रिस्क. इट इज कैलकुलेटेड एज द नंबर ऑफ मेटर्नल डेथ्स ड्यूरिंग द गिवन ईयर पर 1 लाख लाइव बर्थ्स ड्यूरिंग द सेम पीरियड. ऑल्दो द मेजर हैज ट्रेडिशनली बीन रेफर्ड टू एज रेट, इट इज एक्चुअली द रेशियो. बोला जाता है मेटर्नल मॉर्टेलिटी रेट, ठीक है, लेकिन एक्चुअली ये रेशो है. क्यों? क्योंकि इसमें जो न्यूमरेटर डिनोमिनेटर है वो डिफरेंट है. रेशो क्या होता है? एक्स अपॉन वाई, वेयर एक्स एंड वाई आर नॉट इंटर रिलेटेड. तो ऊपर क्या आता है? मेटर्नल डेथ, ठीक है, नीचे आता है नंबर ऑफ लाइव बर्थ्स, ठीक है, इंटू 1000, ये इसका फॉर्मूला है. तो आपको लग रहा है कहीं से कहीं ये कनेक्टेड है, नहीं है कनेक्टेड, एक्स और वाई. ओके, सो दैट्स व्हाई इट इज आल्सो नोन एज मेटर्नल मॉर्टेलिटी रेशियो. ठीक है, प्लीज ट्राई टू डिफरेंशिएट बिटवीन रेट एंड व्हाट इज रेशियो. द अप्रोप्रिएट डिनोमिनेटर फॉर मेटर्नल मॉर्टेलिटी रेशियो वुड बी द टोटल नंबर ऑफ प्रेगनेंसीज, दैट इज लाइव बर्थ्स, फीटल डेथ्स, स्टिल बर्थ्स, इंड्यूस्ड एंड स्पॉन्टेनियस एबॉर्शंस, एक्टोपिक एंड मोलर प्रेगनेंसीज. However, this figure is seldom available, either in developing countries where most birth take place or in developed countries, and so the number of live birth is generally used as the denominator. Maternal mortality rate. पहले हमने रेशो की बात की, अब रेट में देखते क्या बोलते हैं. Measures both the obstetric risk and the frequency with which the women are exposed to risk. It is calculated as the number of maternal deaths in a given period पर 1 लाख वुमेन रिप्रोडक्टिव एज, यूजली 15 to 49 ईयर्स. ठीक है, तो इट मेजर्स बोथ ऑब्स्टेटिक रिस्क एंड द फ्रीक्वेंसी विथ विच द वुमेन आर एक्सपोज टू रिस्क. इट इज कैलकुलेटेड एज द नंबर ऑफ मेटर्नल डेथ्स इन अ गिवन पीरियड पर 1 लाख वुमेन ऑफ रिप्रोडक्टिव एज, 15 to 49. अब वुमेन टू वुमेन रिलेटेड है कि एक वुमेन की पॉपुलेशन लिया, उसमें से हम निकाल रहे हैं कि कितनी वुमेन की डेथ हुई.
ठीक है, तो ये इंटर रिलेटेड हुआ, दैट्स व्हाई इट इज नोन एज रेट, ठीक है, वेयर दे आर पार्ट ऑफ ईच अदर, ठीक है. टर्म रेशियो एंड रेट आर ऑफन यूज इंटरचेंजेबली फॉर द सेक ऑफ क्लियरिटी. इट इज देयरफॉर एसेंशियल व्हेन रेफरिंग टू आइदर ऑफ दीज मेजर्स ऑफ मेटर्नल मोर्टिलिटी टू स्पेसिफाई द डिनोमिनेटर यूज्ड. थर्ड होता है लाइफ टाइम रिस्क ऑफ मेटर्नल डेथ टेक्स इनटू अकाउंट बोथ द प्रोबेबिलिटी ऑफ बिकमिंग प्रेग्नेंट एंड द प्रोबेबिलिटी ऑफ डाइंग एज अ रिजल्ट ऑफ प्रेगनेंसी क्यूमुलेटेड अक्रॉस अ वुमेन्स रिप्रोडक्टिव ईयर्स. द लाइफ टाइम चांसेस ऑफ मेटर्नल डेथ इन द वर्ल्ड इज अबाउट 1 in 75. इन लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज इट इज 1 in 16. इन डेवलपिंग कंट्रीज इट इज 1 in 60. इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्री 1 in 4100. सब सहारन रीजन द चांसेस आर 1 in 13 प्रेगनेंसीज. ठीक है, तो लाइफ टाइम चांसेस ऑफ मेटर्नल डेथ इन द वर्ल्ड इज 1 in 75. डेवलप्ड लीस्ट डेवलप्ड में 1 in 16. डेवलपिंग में 1 in 60. इंडस्ट्रियलाइज्ड में 1 in 4100 और सब सहारन में 1 in 13. ठीक है. नाउ व्हाट इज लेट मेटर्नल डेथ. मेटर्नल डेथ तो हमने बात की कि विद इन 42 डेज के अंदर जो हुआ है, ठीक है, ड्यू टू एनी कॉज रिलेटेड टू प्रेगनेंसी, चाहे वो टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी के बाद हुआ हो, ठीक है, या किसी कॉम्प्लिकेशन जो हमने पढ़े डायरेक्ट इनडायरेक्ट उसके कारण हुआ हो, ठीक है, तो वो कहलाता है पर विद इन 42 डेज. ठीक है, अब लेट मेटर्नल डेथ क्या है देख लेते हैं. द डेथ ऑफ अ वुमेन फ्रॉम डायरेक्ट और इनडायरेक्ट ऑब्स्टेट्रिक कॉजेज मोर देन 42 डेज बट लेस देन 1 ईयर. 42 डेज तो निकल चुके हैं, उसके बाद हुआ है, लेकिन 12 महीने के पहले हुआ है, तो वो कहलाएगा लेट मेटर्नल डेथ. ठीक है, कई बार जब अच्छा वाइवा चलता है तो इस टाइप की छोटी छोटी चीज़ों पर डिफ्रेंसिएशन आपसे पूछा जाता है. प्रेगनेंसी रिलेटेड डेथ, डेथ ऑफ अ वुमेन वाइल प्रेगनेंट और विद इन 42 डेज ऑफ टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी इरिस्पेक्टिव ऑफ द कॉज ऑफ डेथ. अब प्रेगनेंसी रिलेटेड डेथ है, ठीक है, तो ड्यूरिंग प्रेगनेंट भी हो सकता है या विद इन 42 डेज भी हो सकता है. ठीक है, मेटर्नल मॉर्टेलिटी रेट बोलेंगे तो विद इन 42 डेज ऑफ प्रेगनेंसी और टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी. ठीक है, प्रेगनेंसी रिलेटेड डेथ वाइल प्रेगनेंट और विद इन 42 डेज, लेट मेटर्नल डेथ आफ्टर 42 डेज बट बिफोर 1 ईयर. ठीक है, ये इंसिडेंस दिया है ग्लोबल सिनेरियो में, तो एक बार देख सकते हैं हम लोग, ठीक है, कि क्या इंसिडेंस कहाँ पे चल रहा है. ठीक है, सोशियो इकोनॉमिक वेरिएशंस भी होते हैं, उसके अकॉर्डिंग इन्होंने बताया, कास्ट रिलीजन एजुकेशन सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस के अकॉर्डिंग बताया है MMR. ठीक है, नाउ कॉजेज ऑफ मेटर्नल मॉर्टेलिटी, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट स्लाइड, यू शुड ऑलवेज राइट इन योर आंसर. जैसे कि हम इसमें से सबसे ज़्यादा देख सकते हैं क्या है, हीमरेज दैट इज 29 to 30%, फिर आएगा आपका अनीमिया 19 to 20%. तो 30 or 20, 50% तो हीमरेज और अनीमिया कवर करता है, बाकी 50% में इतने सारे कॉजेज आएंगे. सेप्सिस 16%, ऑब्स्ट्रक्टेड लेबर 10%, एबॉर्शन 9%, टॉक्सीमिया 8% और अदर्स में 9%. ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ ट्राई टू रिमेंबर एंड ट्राई टू मेक इन योर एग्जाम इन योर आंसर्स. डिटर्मिनेंट्स ऑफ मेटर्नल मॉर्टिलिटी कैन बी मेडिकल फैक्टर, सोशल फैक्टर्स. मेडिकल फैक्टर में आएगा ऑब्स्टेट्रिक एंड नॉन ऑब्स्टेट्रिक. ठीक है, ये हम बात कर चुके हैं, ऑब्स्टेट्रिक हम देख चुके हैं, हीमरेज, इन्फेक्शन, ऑब्स्ट्रक्टेड लेबर, अनसेफ एबॉर्शन, हाइपरटेंसिव डिसऑर्डर ऑफ प्रेगनेंसी. नॉन ऑब्स्ट्रक्टिव में अनीमिया, एसोसिएटेड डिजीज जैसे HIV, एड्स, मलेरिया, मेलिग्नेंसी एंड एक्सीडेंट्स. ठीक है, हम देख चुके हैं. सोशल फैक्टर्स इफ यू टॉक अबाउट, इसमें आता है वुमेन्स एज, ठीक है, बर्थ स्पेसिंग, पेराइटी, माल न्यूट्रिशन, इन्वायरमेंटल कंडीशन, लैक ऑफ एडिक्वेट सर्विसेज एंड अदर्स. ठीक है, वुमेन की एज, बर्थ स्पेसिंग, पेराइटी, माल न्यूट्रिशन, इन्वायरमेंटल कंडीशन, लैक ऑफ एडिक्वेट सर्विसेज एंड अदर्स. ठीक है, नाउ रिगार्डिंग मेटर्नल डेथ्स, वी नो द कॉजेज, वी हैव द सॉल्यूशंस फॉर मोस्ट ऑफ द केसेस एंड वी बिगन टू मेक अ डिफरेंस. आया समझ में मेटर्नल मॉर्टिलिटी रेट क्या है? ठीक है, पहली चीज विद इन 42 डेज वाली बात की. रेशो क्या है? तो टोटल नंबर ऑफ मेटर्नल डेथ अपॉन लाइफ बर्थ इनटू 1000. ठीक है, एक्स और वाई अलग अलग लिया, रेशो बोल दिया. लेट मेटर्नल डेथ में आफ्टर 42 डेज बट बिफोर 1 ईयर. ठीक है, और प्रेगनेंसी रिलेटेड में ड्यूरिंग प्रेगनेंट और आप विद इन 42 डेज. ठीक है, ये सारी चीज़ें हो गई. कॉजेज में ऑब्स्टेट्रिक और नॉन ऑब्स्टेट्रिक हो गए.
ऑब्स्टेट्रिक में सबसे कॉमन हो गया हीमरेज, एनीमिया, ठीक है, सेप्सिस, ये सब, और सॉरी एनीमिया नहीं, और नॉन ऑब्स्टेट्रिक में आएगा एनीमिया, मलेरिया, एचआईवी एड्स एंड अदर कॉजेस, ठीक है। तो ये था मेटरनल मोर्टिलिटी का ब्रीफ इंट्रोडक्शन, ठीक है, कि क्या था। अब सेकेंड पार्ट हम देखेंगे, व्हाट इज द प्रिवेंशन फॉर मेटरनल मोर्टिलिटी, ठीक है, प्रिवेंशन क्या है इसका देख लेते हैं। द इम्पैक्ट ऑफ मेटरनल मोर्टिलिटी ऑन द इंडिविजुअल, फैमिली एंड सोसाइटी एट लार्ज इज लाइक अ पेबल ड्रॉप्ड इनटू द पॉन्ड, वेयर द रिपल्स ऑफ एक्शन एंड रिएक्शन रीच आउट टू ऑल द शोर्स। इट्स अ वेरी गुड लाइन विच इज रिटन ओवर हियर, ठीक है, कि इम्पैक्ट जो होता है मेटरनल मोर्टिलिटी का इंडिविजुअल पे, फैमिली पे, सोसाइटी पे, वो कुछ नहीं है, ठीक है। पेबल ड्रॉप्ड इनटू अ पॉन्ड है, वेदर रिपल्स ऑफ एक्शन एंड रिएक्शन रीच आउट टू ऑल द शोर्स। मेटरनल मोर्टिलिटी ऑफर्स अ लिटमस टेस्ट ऑफ स्टेटस ऑफ वुमेन, देयर एक्सेस टू हेल्थ केयर एंड एडिक्वेसी ऑफ द हेल्थ केयर सिस्टम, ठीक है। पहली चीज सबसे इंपॉर्टेंट जो रिफ्लेक्ट करेगी वो होगा व्हाट इज द स्टेटस ऑफ द वुमेन, ठीक है, हाउ ऑफन शी इज अवेयर ऑफ द सर्विसेज एंड हाउ ऑफन शी इज ट्राइंग टू अवेल द सर्विसेज। अवेयर अलग चीज है, अवेल अलग चीज है, ठीक है। अवेयर मतलब हो गया कि उसको पता है, पता नहीं है, अवेल मतलब वो ले रही है या नहीं ले रही है, दोनों वर्ड सिमिलर हैं बट दे मेक अ क्वाइट डिफरेंस, ठीक है। देयर एक्सेस टू हेल्थ केयर, ठीक है, एंड देयर एडिक्वेसी ऑफ द हेल्थ केयर सिस्टम। These deaths are preventable mainly by applying existing knowledge effective by 3 E's. ठीक है, 3 E's जो है वो बहुत important होते हैं इस केस में। Early risk screening, essential obstetric services, emergency obstetric care. ठीक है, high risk screening हमेशा होती रहनी चाहिए, essential और emergency दोनों ही obstetric care होना चाहिए। अर्ली स्क्रीनिंग कर लो और इमरजेंसी और एसेंशियल ऑब्स्टेट्रिक केयर हमेशा प्रोवाइड करो, तो 3 E का काम हो गया, ठीक है। अर्ली रिस्क स्क्रीनिंग में क्या होगा, अर्ली रिस्क स्क्रीनिंग में कुछ नहीं होगा, गुड ऑब्स्टेट्रिक केयर होगा, ठीक है। तो अर्ली रजिस्ट्रेशन, दैट इज प्रिवेंशन केयर साइकिल टू डिटेक्ट हाई रिस्क केसेस, एसेंशियल ऑब्स्टेट्रिक केयर, प्रोविजन ऑफ मिनिमम 3 एंटीनेटल चेकअप, मैनेजमेंट ऑफ वुमेन एट रिस्क लाइक अनिमिया प्रिवेंशन, हीमरेज प्रिवेंशन, प्रिवेंशन ऑफ इन्फेक्शन, ठीक है। तो अर्ली रजिस्ट्रेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, असेंशियल ऑब्स्टेट्रिक केयर बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रोविजन ऑफ मिनिमम 3 ANC चेकअप एंड मैनेजमेंट ऑफ वुमेन एट हाई रिस्क, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो हमें एक अर्ली लेवल पे करना होगा, ठीक है। प्रिवेंशन ऑफ मेडिकल कॉम्प्लिकेशंस लाइक हाइपरटेंशन, डायबिटीज, टीबी, मलेरिया, वायरल हेपेटाइटिस एंड प्रिवेंशन ऑफ HIV एंड STD, ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। प्रॉपर मैनुअल एंड असिसमेंट, दैट इज प्रिवेंशन ऑफ ऑब्स्टेट्रिक लेबर, प्रोलॉन्ग लेबर, दोनों चीज़ों को हमको प्रिवेंट ही करना है, एंड प्रोविजन ऑफ सेफ डिलीवरी, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये तो ऑब्स्टेट्रिक लेबर और प्रोलॉन्ग लेबर को प्रिवेंट करना है और सेफ डिलीवरी प्रैक्टिसेस हमको फॉलो करना है, जैसे 5 C's, है ना, क्लीन डिलीवरी, यूज ऑफ ट्रेन डाई एंड कम्युनिटी लेवल स्किल बर्थ अटेंडेंट, टिटनेस प्रोफाइल एक्सेस, प्रोविजन ऑफ 3 PNC चेकअप भी होना चाहिए एंड प्रिवेंशन ऑफ अनसेफ एबॉर्शन, मेडिकल मेथड ऑफ एबॉर्शन, मैनुअल वैक्यूम एस्पिरेशन, MTP एक्ट 1971, ब्लड रिप्लेसमेंट, न्यूट्रिशन जिसमें आएगा बैलेंस डाइट एंड IFA, आयरन फोलिक एसिड एंड कैल्शियम, ठीक है। तो एक बार फिर देख लेते हैं, प्रॉपरली हमें प्रिवेंट करना है प्रोलॉन्ग लेबर, ऑब्स्ट्रक्टेड लेबर, सेफ डिलीवरी प्रैक्टिसेस को हमेशा हमें फॉलो करना है, ट्रेन डाई देखना है, टिटनेस प्रोफाइल एक्सेस, फिर PNC में भी 3 चेकअप कराना है, ANC में तो कराना ही है, ठीक है, अर्ली वाले में आएगा वो, ब्लड रिप्लेसमेंट और प्रॉपर न्यूट्रिशन। नाउ अदर प्रिवेंटिव मेजर्स, अदर प्रिवेंटिव मेजर्स में आएगा कि उसको दिन में एडिक्वेट रेस्ट लेना है, फैमिली प्लानिंग के लिए काउंसलिंग करना है, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी दिलाना है। अब इमरजेंसी में क्या आएगा, फर्स्ट रेफरल यूनिट, स्किल मैन पावर, की फंक्शंस, ठीक है। तो इमरजेंसी ऑब्स्टेट्रिक ड्रग किट भी अवेलेबल होना चाहिए, प्राइवेट एनेस्थेटिक होना चाहिए और 8 कॉम्प्रिहेंसिव एंड 6 बेसिक सर्विसेज होना चाहिए। फिर हमारा अगला पॉइंट था सोशल, कल्चरल एंड इकोनॉमिक फैक्टर्स। सोशल, कल्चरल एंड इकोनॉमिक फैक्टर में आपके MDGs का रोल आएगा, ठीक है। इरेडिकेशन ऑफ पॉवर्टी, दैट इज MDG 1, एजुकेशन MDG 2, जेंडर इक्वालिटी एंड एम्पावरमेंट MDG 3, देन प्रिवेंशन ऑफ ट्रेडिशनल फैक्टर्स,
MDG5 MMR prevention, the identification of every maternal death and searching for its cause, evaluation using scientific methods and accurate data and effective interventions. ठीक है, तो MDGs का रोल आएगा फॉर द सोशल कल्चरल एंड इकोनॉमिक फैक्टर्स, इरेडिकेशन ऑफ पॉवर्टी MDG1, एजुकेशन MDG2, जेंडर इक्वालिटी एंड एम्पावरमेंट MDG3, प्रिवेंशन ऑफ ट्रेडिशनल फैक्टर्स, देन MDG5 दैट इज MMR प्रिवेंशन, इवेल्युएशन यूजिंग साइंटिफिक मेथड्स, अक्यूरेट डाटा एंड इफेक्टिव इंटरवेंशंस. नाउ व्हाट इज द RCH प्रोग्राम टू रिड्यूस द मेटरनल मोर्टिलिटी, ये भी एक प्रिवेंशन का प्रोग्राम है. ठीक है, कि ना हो इसलिए हमने रिप्रोडक्टिव चाइल्ड हेल्थ प्रोग्राम बनाया. ठीक है, तो उसका क्या रोल है, टू प्रोवाइड एसेंशियल ऑब्स्टेट्रिक केयर, इमरजेंसी ऑब्स्टेट्रिक केयर, 24-hour डिलीवरी सर्विसेज, रिफरल ट्रांसपोर्ट, सेफ एबॉर्शन सर्विस, RCH कैंप्स एंड इंटीग्रेटेड फाइनेंशियल एनवलप. ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है. और फिर कुछ न्यू इनिशिएटिव्स हैं वो देख लेते हैं. ट्रेनिंग ऑफ MBBS डॉक्टर इन एनेस्थेटिक स्किल, ऑब्स्टेट्रिक मैनेजमेंट स्किल फॉर इमरजेंसी ऑब्स्टेट्रिक केयर एट द फर्स्ट रेफरल यूनिट, सेटिंग ऑफ ब्लड स्टोरेज सेंटर एट द फर्स्ट रेफरल यूनिट, डेवलपिंग कैडर ऑफ कम्युनिटी लेवल स्किल बर्थ अटेंडेंट. ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव्स हैं कि MBBS वाले को आप एनेस्थेटिक में, इमरजेंसी ऑब्स्टेट्रिक केयर में ट्रेन करो, ब्लड बैंक खोलना है और कम्युनिटी लेवल स्किल बर्थ अटेंडेंट होना ही चाहिए. देन जननी सुरक्षा योजना, नेशनल मेटर्निटी बेनिफिट स्कीम, इसके ऑब्जेक्टिव्स ही थे टू रिड्यूस मेटर्नल मोर्टिलिटी रेट एंड इन्फेंट मोर्टिलिटी रेट, एंड इट फोकसेस मेनली ऑन इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी. फीचर्स, सिजेरियन सेक्शन, ग्रेडेड बेनिफिट्स, एक्रीडेटेड आशा को मिलेगा, कम्युनिटी लेवल लिंक्ड वर्कर, असिस्टेंस टू मदर, हेल्प एंड गाइड वुमेन टू असिस्ट द हेल्थ सर्विसेज. ठीक है, इसका जो भी डिटेल्स है वो हम लोग एक अलग क्लास में कवर करेंगे कि कितना बेनिफिट मदर को, आशा को एंड अदर वर्कर्स को मिलता है इस योजना के अंदर. अभी हमने MMR के पॉइंट ऑफ व्यू से बस बताया है कि ये भी हेल्प करता है. इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी कराएंगे तो MMR का कुछ हद कम भी होगा. ठीक है, और इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी कम होगी जब हम लोगों को हेल्प करेंगे, असिस्टेंस देंगे मदर को, आशा को. ठीक है, इन टर्म्स ऑफ कैश, तो ये अलग टॉपिक में होगा. फिर वंदे मातरम स्कीम, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, फॉक्सी एंड प्राइवेट क्लिनिक, वंदे मातरम डॉक्टर्स. ठीक है, फिर SAP दैट इज स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट प्रोग्राम, हॉस्पिटल्स फॉर कॉम्प्लिकेटेड डिलीवरीज एंड प्रेगनेंसीज, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी एंड ट्रेन पर्सनल्स. ठीक है, तो ये सब चीज़ें बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और हमें देखना चाहिए. फिर UNFPA भी होता है जो कि मेडिकल इक्विपमेंट सप्लाई करता है, HIV/AIDS के लिए है, मिसकैरेज के लिए है, कॉम्प्लिकेटेड प्रेगनेंसी एंड डिलीवरी, सेफ मदरहुड एंड रिप्रोडक्टिव हेल्थ सप्लाईज, हेल्थ केयर डिलीवरी इक्विपमेंट एंड रेफरल लेवल इंस्ट्रूमेंट्स. ठीक है, आई होप आई एम क्लियर विथ इट. ठीक है, प्रिवेंशन सारे लेवल्स पे देखना है, अर्ली प्रेगनेंसी में, फिर 3E का इस्तेमाल कैसे किया है, एसेंशियल केयर, इमरजेंसी केयर, अर्ली रजिस्ट्रेशन, फिर यदि इमरजेंसी आ गई तो क्या करना है, फर्स्ट रेफरल यूनिट का क्या रोल है, RCH का क्या रोल है, फिर अदर स्कीम्स लाइक जननी सुरक्षा योजना, वंदे मातरम स्कीम, इनका क्या रोल है. ठीक है, एंड कुल मिला के हमें MMR किस किस तरीके से कम करना है, कौन कौन से फैक्टर्स को रिड्यूस करके. तो आई होप यू अंडरस्टैंड द लेक्चर, यू मस्ट बी क्लियर विथ इट. ओके, आई हैव ट्राइड टू मेक एज सिंपल एंड एज शॉर्ट एज पॉसिबल, क्योंकि कभी कभी 10 मार्क्स का क्वेश्चन MMR पे ही आता है. तो काइंडली राइट द कॉजेज एंड द प्रिवेंशन. ओके, एंड इफ यू हैव एनी डाउट, योर डाउट्स आर ऑलवेज वेलकम. थैंक यू, हैव अ नाइस डे, स्टे होम, स्टे सेफ.